जो 2 सितंबर 2025 से लेकर जो एक घटनाक्रम चला छिंदवाड़ा के परासिया अस्पताल में, जहां कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप के कारण बच्चों को वो दवाई दी गई जिसमें कि डायएथिलीन ग्लाइकोल, जो कि 0.1% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, 0.1%, वो दवाई दी जा रही थी। और उसकी वजह से ये बच्चों को पिलाने पर उनका निधन हुआ। और 2 सितंबर से लगातार ये जब घटना बढ़ती चली गई, तो 2 अक्टूबर को माननीय उप मुख्यमंत्री स्वास्थ्य विभाग ने क्लीन चिट दी कि इसमें नहीं हुई है, सब ठीक है। ऐसे व्यक्ति का क्या इस्तीफा नहीं होना चाहिए था? और यह नहीं है, इसके बारे में 2022 और दिसंबर 2022 और 2023 में हिंदुस्तान में बनी डायथिलीन ग्लाइकोल डीईजी का DOK-1 मैक्स, जो मैरियन बायोटेक के कारण समरकंद उज्बेकिस्तान में 18 बच्चे मरे थे, और उसकी जानकारी देश के हेल्थ मिनिस्ट्री में थी। मेरे कुछ मध्य प्रदेश सरकार से सवाल है। मुख्यमंत्री राज्य स्वास्थ्य समिति के अध्यक्ष आप हैं और स्वास्थ्य मंत्री स्वयं अध्यक्ष हैं। इस समिति ने नागरिकों के स्वास्थ्य के प्रति अपनी जिम्मेदारी क्यों नहीं निभाई? क्या 2013 से लेकर अभी तक कोई इसकी समिति की बैठक हुई भी कि नहीं हुई? क्या मुख्य सचिव ने मीटिंग ली कि नहीं ली? क्या प्रभारी मंत्री जी ने इसकी मीटिंग ली कि नहीं ली? क्या जिला कलेक्टर महोदय ने इसकी मीटिंग ली कि नहीं ली? यदि मीटिंग लेते रहते तो ये सारी बातें सामने आ जाती। 2 सितंबर को पहली मौत हुई परासिया में। 1 महीना लगा सरकार को समझने में, और बिना जांच किए स्वास्थ्य मंत्री जी ने क्लीन चिट दे दी। कोल्ड ड्रिफ्ट जैसी जहरीली दवा प्राइवेट चिकित्सकों के बिक्री के लिए उपलब्ध कैसे होती रही, जबकि टेंडर और नियामक प्रक्रियाओं में एक्सपिटेंस जैसे ग्लिसरीन के लिए टाइप 4 ड्रग मास्टर फाइल या सर्टिफिकेट ऑफ सूटेबिलिटी, सर्टिफिकेट ऑफ यूरोपियन फार्माकोपिया अनिवार्य होना चाहिए था? क्या इसका पालन हुआ? क्या बच्चों की जान की कीमत पर कमीशन खाने का खेल सरकार की नाक के नीचे सरेआम नहीं चल रहा था? इसी प्रकार केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री JP नड्डा जी से मेरे सवाल हैं। आपके मंत्रालय के तहत नेशनल हेल्थ मिशन में 2022 के गाम्बिया और 2023 के उज्बेकिस्तान हादसों के बाद भी भारत से बिक्री होने वाली दवाइयों में डायथिलीन ग्लाइकोल कंटेमिनेशन क्यों जारी रहा लगातार 2 साल 3 साल? केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन ने सिर्फ 9% फैक्ट्रियों का ही निरीक्षण किया, केवल 9, जबकि 100% होना चाहिए था, और इनमें से 36% फेल पाई गई। फिर भी केंद्र सरकार क्यों सोती रही? ये मेरा दूसरा प्रश्न है। केंद्र सरकार ने जन विश्वास अधिनियम 2023
नॉट ऑफ स्टैंडर्ड क्वालिटी, ये जो नॉट ऑफ स्टैंडर्ड क्वालिटी की दवाइयां हैं उन पर जो पूर्व में जो सजा मिलनी चाहिए उसमें प्रावधान था कि उसमें उनको जेल भेजा जाना चाहिए, कन्विक्शन होना चाहिए। लेकिन केंद्र सरकार ने उसे और सरल बना दिया कि आप 5 लाख का जुर्माना दीजिए और आपको जेल जाने की जरूरत नहीं है। अब हमारा मुख्य सचिव से ही सवाल है, राज्य मुख्य सचिव राज्य स्थायी समिति की स्वास्थ्य समिति की गवर्निंग बॉडी के अध्यक्ष हैं। उन्होंने एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट टेस्टिंग मेथड ऑफ एनालिसिस और गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस चेक करने का क्यों अंदर नजरअंदाज किया? क्या उनकी जवाबदारी तय नहीं होती है? कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल 2023 ने मध्य प्रदेश पब्लिक हेल्थ सर्विसेज कॉरपोरेशन पर देरी और अतिरिक्त खर्चे का आरोप लगाया था। फिर भी मुख्य सचिव जी ने इस पर कोई कार्रवाई की कि नहीं की? ये सवाल तथ्यों पर आधारित है। तमिलनाडु ड्रग्स कंट्रोल डिपार्टमेंट की रिपोर्ट 3 अक्टूबर, केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण कंट्रोल सर्कुलर 4 अक्टूबर, ऑटोप्सी रिपोर्ट गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज नागपुर और नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक ऑडिट से साबित होता है कि किस तरह जहरीली सिरप का व्यवसाय कमीशन खोरी के कारण चलता रहा। अब अमूमन तौर पर ये निर्देश हैं हर ड्रग इंस्पेक्टर को फार्मास्यूटिकल कंपनी के बनाई हुई दवा के हर बैच के एक टेस्ट सैंपल कराना चाहिए। क्या टेस्ट सैंपलिंग हो रही है? अगर हुई है तो कब कब हुई है, कितनी हुई है, कितनी प्रतिशत हुई, उसकी जानकारी होना चाहिए। केंद्र ने रिकॉल 4 अक्टूबर को जारी किया, लेकिन प्राइवेट चैनलों से बिक्री जारी रही क्योंकि राज्य स्वास्थ्य सोसाइटी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के जरिए निजी क्षेत्र की निगरानी नहीं की। नेशनल हेल्थ मिशन के तहत केंद्र 60% फंडिंग देता है, फिर सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन ने मध्य प्रदेश फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन सैंपलिंग क्यों नहीं कराई? पोस्ट खाली पड़ी हुई है, जो हैं उनका आप जान रहे हो महीना बना हुआ है, महीना वसूली चला हुआ है। जन विश्वास अधिनियम आपकी सरकार का है जो नकली दवाएं बनाने और बेचने वाले की सजा को कमजोर करता है। मध्य प्रदेश फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन ने 6 अक्टूबर को 3 अधिकारियों को सस्पेंड किया, लेकिन मुख्य सचिव ने तीनों नौकरशाहों पर अभी तक कार्रवाई आगे की क्यों नहीं की? क्या इन पर कोई कानूनन जुर्म नहीं बनता? जिन भारतीय जनता पार्टी ने फार्मास्यूटिकल कंपनीज से भारतीय जनता पार्टी ने 945 करोड़ रुपए चंदा लिया है, उसमें से 35 फर्म ऐसी थी जिनकी दवाओं की गुणवत्ता निर्धारित मापदंडों पर खरी नहीं पाई गई। ऐसी कंपनियों ने चंदा दो धंधा लो का क्रूर खेल किया, उनको सबको उन्होंने रेगुलेट कर दिया। जन विश्वास अधिनियम के बाद नॉट ऑफ स्टैंडर्ड क्वालिटी अलर्ट 94 तक पहुंच गए। मतलब जो सब स्टैंडर्ड दवाइयाँ जो पहले केवल 30-35 मिलते थे, फंड मिलते थे, अब वो 94 हो गए हैं। यानी कि खूब सब स्टैंडर्ड दवाइयाँ बनाओ, कोई तुम्हें नहीं पूछेगा, तुम्हें कोई जेल नहीं भेजेगा। 5 लाख तुम तो जुर्माना कर देना, जमा कर देना, हम और भाजपा के और इलेक्ट्रल बॉन्ड में 2-4 करोड़ 5 करोड़ डाल देना, काम चल जाएगा। इस पूरे प्रकरण पर मैंने मांग किया है माननीय प्रधानमंत्री जी से कि वे इसकी स्पेशल इन्वेस्टिगेटिव टीम बनाए अंडर द स्क्रूटिनी ऑफ ए सुप्रीम कोर्ट सिटिंग जज के माध्यम से इसकी जांच होना चाहिए।